नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हमारा जो टॉपिक है बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाला है। आज हम बात करने वाले हैं कि हमारी जो हाई वोल्टेज की जो लाइन होती है, जो हमारी लाइन होती है उसमें से हीसिंग की साउंड क्यों सुनाई देती है। ठीक है दोस्तों, तो इसका टॉपिक रहेगा वाई हीसिंग साउंड एक्रोस इन ट्रांसमिशन लाइन इन हिंदी। ठीक है, हम आपको प्योर हिंदी में आपको बताएंगे कि जो हमारी जो हाई वोल्टेज जो ट्रांसमिशन लाइन होती है, अगर उसके नीचे से अगर हम निकलते हैं या उसके पास जाके खड़े हो जाते हैं तो वहाँ पर हमें अजीब सी हीसिंग आवाज़ सुनाई देती है। आखिर ये क्यों होता है, अगर किसके कारण होता है, तो इसी पे आज हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, आपका टाइम ख़राब ना हो इसलिए हम जल्दी से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आज हम बात करेंगे कि यहाँ पे जो हमारी हाई वोल्टेज होती है वहाँ से जो हमारी ट्रांसमिशन लाइन की उसमें से हीसिंग साउंड क्यों निकलता है। तो दोस्तों, इसको हीसिंग साउंड को आप यहाँ पे आप कहीं से भी इंटरव्यू क्वेश्चन में बोला जाता है, वो ह्यूमन साउंड भी आपको बोला जा सकता है। ठीक दोस्तों, तो आप आसानी से बता सकते हो, कहीं आपको पूछने लगे कि कोई इंटरव्यू क्वेश्चन में कि हमारे ह्यूमन साउंड क्यों सुनाई देता है, तो इस पर हम आज अच्छे से बात करने वाले हैं इस टॉपिक पे। दोस्तों, जो हमारा ये ह्यूमिंग साउंड सुनाई देता है, ये हमारा कोरोना इफेक्ट के कारण सुनाई देता है। अब दोस्तों, आप कहोगे कि जो हमारा कोरोना इफेक्ट शायद हमें ये सुनाई नहीं देता, हमें तो वॉयलेट कलर की जो बैंगनी लाइट होती है वो दिखाई देती है। जो बैंगनी लाइट होती है वो हमें दिखाई देती है। दोस्तों, अगर आप ध्यान से इसको समझेंगे तो इसमें एक तो बार बैंगनी लाइट हो गई, दूसरा और हमारे दो तीन चीज़ हमें इसमें होती हैं। दूसरा हमारा ये हीसिंग साउंड हो गया दोस्तों, हीसिंग साउंड और ह्यूमिंग साउंड हमें सुनाई देता है। तीसरा हमारा ओजोन गैस हो गई हमारी, जो कि हमारी ओजोन गैस होती है, जो कि ये रिलीज होती है। ये हमारी तीन कारणों के कारण ये हमारा कोरोना इफेक्ट होता है। ठीक दोस्तों, बट हमें बात करनी है हमारा जो हीसिंग साउंड होता है ये आखिर कैसे सुनाई देता है, क्या कारण है, कहाँ से ये होता है। ठीक दोस्तों, अब हम बात करने वाले जो हमारा हाई वोल्टेज है जो वायर होता है वो हमारा कहाँ पे होता है, हमारा एयर में होता है। हमारा जो कंडक्टर जो होता है वो हमारा एयर में होता है। आपको पता होगा जो हमारी एयर है ये हमारी इंसुलेटर बोला जाता है कि हमें हमारे ये इंसुलेटर, क्योंकि हमारे जो अगर हम किसी भी करंट के अगर तार के पास अपने हाथ लेके जाएंगे तो वहाँ पे हमें शॉक बिल्कुल भी नहीं लगता है, और हमें इंसुलेशन होती है। पर दोस्तों, मैं आपको बता दूँ ये हमारे एयर में होता है। एयर हमारी प्योर इंसुलेशन नहीं होती, इसकी एक डाई स्ट्रेंथ इलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ होती है। ठीक दोस्तों, इसकी डाई इलेक्ट्रिकल स्ट्रेंथ होती है, हमारी ये प्योर इंसुलेशन नहीं होती है। दोस्तों, हम इसमें बात कर लेते हैं। जो हमारी ट्रांसमिशन लाइन होती है, अगर इसमें हम हाई वोल्टेज देते हैं, हम जो इसकी स्ट्रेंथ होती है स्ट्रेंथ होती है हमारी 30 kV पर सेंटीमीटर। अगर हम दोस्तों इससे ज़्यादा अगर वोल्टेज में हाई वोल्टेज देने लगते हैं तो हमारी जो स्ट्रेंथ होती है ये हमारी निकल जाती है, और हमारा जो हमारा एयर होती है ये हमारा इंसुलेशन हट जाता है। ये भी हमारा इसमें हमारी करंट होता है वो लीक होने लगता है। ठीक दोस्तों, अगर आप इसके आसपास भी जाते हो तो आपको शॉर्ट इसमें आसानी से आपको करंट लग सकता है। दोस्तों, अब इसके ऊपर बात करने वाले जो हमारा ये हीसिंग साउंड होता है या फिर कैसे स्टार्ट होता है। जो हमारा हीसिंग साउंड होता है ये हमारा दोस्तों, अगर हमारी जो हमारी ट्रांसमिशन लाइन होती है, अगर इसमें हम 30 kV, ठीक दोस्तों, अगर इससे हम ज़्यादा अगर वोल्टेज देते हैं इस लाइन में तो हमारी जो वायर होता है, ये कंडक्टर होता है हमारा, जो इसमें हमारा वाइब्रेशन भी होने लगता है ये, और इसमें जो हमारा जो करंट लीक होता है। ठीक दोस्तों, जो हमारा ये करंट इसे जो लीक हो जो एयर में जाता है वो ही हमारा साउंड बन के निकलता है। इसलिए हमारा दोस्तों जो ट्रांसमिशन लाइन होती है उसमें से हमारा हीसिंग की आवाज़ आने लगती है। अब दोस्तों, आप इंटरव्यू में तो अब ये नहीं इतना सारा नहीं बता सकते, तो आपको मैं शॉर्ट सा आंसर बता देता हूँ कि इसका आप क्या बोल सकते हो। आप बोल सकते हो कि जो हमारा कंडक्टर होता है, जो हमारा वायर जाता है वो एयर में जाता है, और इसकी एक डाई इलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ होती है दोस्तों। अगर 30 kV पर सेकेंड होती है, इससे अगर ज़्यादा हम वोल्टेज अगर एयर में प्रोड्यूस करते हैं तो हमारा जो करंट है वो लीक होने लगता है, जो कि उससे हमारी हीसिंग या हूमिंग की आवाज़ आने लगती है। ठीक दोस्तों, अगर दोस्तों मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो कुछ भी आपको नॉलेज मिली हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो को लाइक करें, और अपने फ्रेंड्स के पास ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। थैंक यू, धन्यवाद।